चुके हैं, यानी इनका बॉडी स्ट्रक्चर पूरा बन चुका है। और इधर मिट्ठू साहब के काम चेक कर लें। मिट्ठू साहब कुंडी खोल रहे हैं, ये लें, ये दाल लगा रहे हैं जी। ये अर्ल जो है बिल्कुल नीचे लगी हुई थी, इसको इन्होंने मुंह से उठा के ऊपर कर लिया है। अब इसको धक्कम पेल करेंगे, थोड़ी सी फोर्स लगाएंगे और इसको खोल लेंगे। ये अक्सर जानवर ऐसा कर लेते हैं जिनको ये समझ आ जाती है कि ये कैसे खुलना है। तो ये समझ इन जानदारों के अंदर भी चलती है, अक्लमंदी, समझदारी, यानी इनमें भी कुछ सियाने होते हैं, कुछ कारीगर होते हैं। तो उस हवाले से ये सारे मामलात को निपटाते रहते हैं। बहरहाल इनको मैंने जो गुली दाना डाला हुआ है, ये देखें जी, और इधर भी डाला हुआ है। सूरज साहब जो है वो लालगी शुरू हो गई, उभरना शुरू हो गए हैं। मैं पहले जो है दूध पिलाया इनको ऊपर छत पे आके, उसके बाद जो है बच्चों को, उसके बाद ये दाना इनको डाला है, सफाई की है और ये गंद बाहर निकाला है। अब इसको मैं फेंकने जा रहा हूँ। तब तक जो इनको टाइम देते हैं ताकि ये खा लें जितना इन्होंने खाना, फिर बाकियों को खोल देंगे। ये अर्ल लगा देता हूँ ताकि ये ना हो कि ये अंदर से भी लगा देते हैं।